अपना वर्कशॉप था हमारा तो गार्डन पे ही, तो वाली साहब भी ये करते थे, उनको देख देख के मुझे भी शौक़ हो गया और शौक़ बढ़ता रहा। 2002 में पहला ट्रक जो मैं स्मिथसोनियन वाशिंगटन डीसी लेके गया, वहाँ से फिर मेरा इंटरनेशनल सफ़र का आगाज़ हुआ इस काम के हवाले से। फिर पूरे अमेरिका में, पूरे कनाडा में, पूरी दुनिया में समझ लें ये मैंने अल्लाह के फजलो करम से। और पीछे जो बना हुआ है ये सलाउद्दीन अयूबी कुछ पोर्ट्रेट बनाई है, घोड़े पे बैठे हुए और जा रहे हैं। तो इसी तरह हर गाड़ी वाले की, हर ट्रक वाले की अपनी अपनी फरमाइश होती है। तो हमारा ये होता है गाड़ी के पीछे जो लिखते हैं ना कि ख़र्चा साढ़ा नखरे लोगां दे, ये लिखते हैं। तो यानी कि ख़र्चा हमारा नखरे लोगों के, तो ख़र्चा जितना भी अगर ट्रक ऑनर करता है तो उसकी गाड़ी उतनी खूबसूरत होती रहती है। तो इसके ऊपर ये डिपेंड करता है सिर्फ शौक़ के ऊपर। अपने तो दो ही शौक़, अच्छी गाड़ी, अच्छे लोग।